तेरी का यो के सांग है यो मैं के कर रहा है। अरे देख वो आने लग रहा, कुछ तो पूछांगा। चल चलो देखांगा वो यो सांग केस है। हाँ भाई बदला राम, यो तेरा छोरा मैं क्यों करा है? ओड टाबर तो स्कूल में जाऊती आनी ना करया करे। अरे शंकर भाई, यो मैं जहाँ तक रहा है, आज इसने रेवड़ चराम त्यानी 6 महीना का बकरी का बच्चा खो दिया। यो मैं कर रहा है, यो के बकरा का बाबू है ना रे बाबू, तो इसका मैं बनकर पछताऊ हूँ। पर नू थी इसकी आवाज सुन कर आ जा और किते पा जा। रे पा तो जाता था रे बकरा, पर ईब खाम खा ढूंढो हो, ईब ना पावे। के बात रे ईसा के तू पोथी पढ़ ब्राह्मण की डाल बुझा पढ़निया हो गया। तो बुझा की बात न्यूज है भाई, गांव की बड़ी में जो लुट्टा राम बाबा रहा उसने जाने से। हाँ वो है के जो एक बेथर पड़ोसिया का घर बढ़िया था। हाँ वो उसने पकड़ लिया, अरे मेवती 880 में नगद बेच दिया। अरुण रुपया माता एक माल्टाई बोतल मंगवाली, 2 डोलू बाबा ने मारा, बाकी अपना तो पकड़ा दी। जमा जी सारे हैं। लुट्टा मोटा की जय। अरे कुबीज, तू क्या तो जय बोल रहे है? कमीन तू तो मैं बोल ली जा। जे बकरी का बच्चा पा जाए तो बाबू जैसने सेड़ी कने खड़े रहा ने तो कद्दे को नहीं पावे। अरे ओ भाई तू अपने घर आ जा, हम अपना आप ढूंढ लेंगा। हटो रास्ता दो, खाई जाओ धक्के, ढूंढ लो फिर अपना बकरा ने। चल बाबू अपना बकरा ढूंढागा। बाबू बकरा तो पाओ ची ना पाओ, पर नू सोचे इस मोटा गंडा कुकर करना है। नहीं तो अपना नाम बदला राम ना बताइए और ना मेरा बाबू बताइए किसी तय। अरे तेरा रोज का उलाना है न सुन के मैं भी नाट जाऊं तेरा बाबू कौन नहीं, पर इस शकल का के एक रुजो तेरे में मिला है। ओ तेरी का मेरी शक्ल तेरे में मिला है बाबू। जाते तो मेरा ब्याह को नहीं हो रहा। बेटे छोड़ सारी बातें ने, उस बकरा ने ढूंढने का कोई जाबता कर ले। तेरा तो ब्याह होमता को नहीं, मेरा होया ना होया बराबर हो जाएगा। वह तेरी माँ गांव चली जाएगी। चलो ले ही बागा ने ढूंढ ले उसने। बाबू चालू से मोटा डेरा में के बेरा वो ने सेड़ी झूठ बोल गया हो। चल तो एक बार मोटा था तसल्ली कर लिया। चल एरा किसी सुतरी शान गजब की जणू चमेली का फूल देखने लायक बाबा जी, यो देखने लायक बाबा जी। सुतरी शान चमेली का फूल देखने वो लायक बाबा जी, देखने लायक बाबा जी। अरे चिल्ला देखिए एक भाई कौन आवा है। पूरा तो नरी लुगाई पता ही झाड़ा लगवाना आया करती, ये लंगवाड़ा कितना आ गया आज। बाबा जी यो तो मनीषा लग गए, बदला राम आवे है। अरे दिखा वो नशेड़ी इस तो सारी बात बता गया। ईब क्यों होगा बाबा जी?
चला डरे क्यों है? मेरा नाम लुट्टा राम है। जो एक बापान लूट लिया न वो है पान जानी चोर मानने लाग जैसे। चला देखता जा तू। बाबा जी थारी कुटिया हमारा बकरी का बच्चा आया के दोपहर का खूरिया है। अरे सुन रहे, जब मैं तारी बकरी का बच्चा रुखाड़ी करूँ है तो क्या ना बाबा बनू है। चल लो अड़े तय तारा को नहीं आया कुछ भी अड़े आगे मुंह उठा के न। बाबा लुट्टा राम मैं तना जानू हूँ बकरी का बच्चा अड़े आया था। तू असली ठग बाबा है। जय तना इतना ही ज्ञान है न तो सुन ले, बाबा नु ही नहीं बनया जाया करे। मांग मांग कर लूट लूट कर खान की आदत गेरी जा से जब बाबा बनया जा से। और फिर मैं तो लुट्टा राम बाबा छू काकर काट जाड़े थे ना ते ताता चिमटा कर कई सा बिड़ाऊंगा नू उछड़ेगा जना खंबा पर ते बंदर उछड़ा करे। मेरी कुटिया में किम्मा आ जाओ वो मेरा हो जैसे। चिलम लगा रहा चिल्ला, बाबा का माथा खराब कर दिया इसने। ईब लगाई बाबा जी। ले बाबा जी ले चल रहा बेटा फसिया इस बाबा ने फिर देखांगा। जा देख लिए। बाबू इन्हें तो बकरा भी अपना बेच दिया और बेइज्जती भी अपनी कर दी। अरे तो तना गांव में मेरी इज्जत छोड़ भी कितना रखी है। मेरे साथ तो कोई गांव का सरपंच मेंबर भी ना आवे पर इस मोटा गंडा तो करना ही पड़ेगा। सालिब हो लिया गाने। चिल्ला यो तो गया, अब तू भी बाहर न लिकड़ के देख ले। कोई बकरी कोई रेवड़ रूवड़ कोई बकरी का बच्चा कोई काटड़ी हो तो बांध ले, वो मेवा होगा उसने बेच देंगे कि मैं पैसे बन जाएंगे। ठीक से बाबा ईब देख का आया। जा रहा फसिया एक गिलास पानी लिया। ले बाबू बाबू उस मोटा का तो पक्का गंडा गोल करना पड़ेगा। अपने परसों होगा हमारा कसाई आया था और अपना बकरा का पूरा 880 रुपया दे था पर मन्ना 900 तक घाट बेचा कोनी। ये तो इस बाबा के डबल मार करनी पड़ेगी जत्तान बाजे। अरे ओ कमीने 20 रुपया में तू तेरी माँ की चूड़ी लेता जे बेच देता तो आज यो दिन नहीं देखना पड़ता। चल कोई न फिर भी उस मोटा का इलाज तो करना पड़ेगा। उस मोटा का ध्यान रखना चालू कर दे। अरे कोई सी बात हो तो मन ने बताओगा। ठीक है बाबू। बाबू कोई न मैं भी स्कूल की टाल करके उस मोटा पे नजर रखूंगा। ठीक है बाबू जाऊं हूँ।
मोड्डा तने मेरे ते पंगा लेकर गलत काम कर लिया। जय तू लूटा राम है ने तो मैं भी बदला राम हूँ। ईब नहीं छोड़ दूंगा, पर ईब तो आराम कर लूं। बाबा बाहर तो किम्मे कौन पाया। ठीक से आजा चेला, नू कर वह दक्षिण वाली पोटली तार ले, दिखा देखा कितना चढ़ावा आया सा आज। लिया गिन लिया। ठीक से तो बाबा तारू हूँ। पोटली तो भारे लग गए है। ले बाबा। दो 400 500 600 तेरी के एक रांड तो या पट्टा नोट चढ़ाएगी चेला। कोई बात ना बाबा, वो नशेड़ी रात ने ठेका चलाया होगा। ठीक से तो चेला 600 800 1000 तेरी के यो 10 का नोट भी 200 पर का लग गए से। महाराज लोगा की बुझ जाता तो उनका मरोड़ा था कि काट दे है, और तने 10 का मेरे 200 का फर्क नहीं बेरा। सही जी सा ले रहा बाबा लुट्टा राम। जय बाबा लुट्टा राम, जय बाबा लुट्टा राम, जय हो बाबा लुट्टा राम। चेला तू नोई लोगा न फंसा फंसा ले ही जा, अपना नोई काम चलता रहेगा। ठीक से बाबा लुट्टा राम। बाबा नू तो बता दे कितना चढ़ावा आ गया, पोटली तो भारे लग गई थी। चेला यो 10 का धोखा दे गया, 1950 बनने थे, इब तो 1760 रह गए। ये गल मना है अपनी पोटली में। चला पढ़ लिख के लोग हांडी जा चपड़ासी की नौकरी खातर है। मैं तो न कहूँ हूँ बाबा बन जा, पीछे भी और दुनिया पैरा में पड़ती हंड है। बब्बा बनने का स्वाद का तो बेरा को नहीं, पर हमारा बकरा पा गया। इब्बे बताऊं मैं बाबू ते। ले चला टांग दे इसने और चिलम भर ले, आराम कराए। ठीक से बाबा। ओ बाबू खड़े हो। अरे के बिजली पड़ गई। मैंने उस मोटा का डेरा का नहीं गया था। बात नूस है। बेटे फसिया, इब मैं कहूँ उस डाल कर तू काल बाबा ने ठीक से इब तू जा। ठीक से बाबू। ले बाबा भर ले आया हूँ चिलम। चेला कोई फंसा कि नहीं फंसा आज? बाबा इब्बा तो दिने लिकड़ा है, कोई ना कोई फंसेगा। ले बाबा एक मुर्गा तो आमता दिखा है। जाओ बाबा लुटा राम की। आदेश बच्चा। क्यों कराया बच्चा? पा गया तेरा बकरी का बच्चा? पा गया बाबा जी,
जब बे तो थार दोहराया हूँ। कित पाया रे तारा बकरा? बाबा हमने है ना गांव का पोथी पाड़ बामण दर पूछी थी, जद पाया हमारा बकरी का बच्चा। पोथी पाड़ बामण उसने ही साकित ढूंढ दिया। पा गया पू गया बाबा जी, ये तो मैं थार करने और एक काम आया हूँ। हाँ बच्चा बोल के काम आया। बाबा जी ये मारता है पोथी पाड़ बामण ने नू कही है, हमने बाबा झूठा नाम लगाया था। ये थार ऊपर संकट से, उस संकट ने ताण खातर बाबा लुट राम ने जिमा दो और 1100 रुपया दक्षिणा दे दो। बेटा मन में लड्डू फूटा। ठीक से बच्चा, तारा जरूर जिम्मांगे, पुराना कद से। मैं तो बाबा ये हमने लेने आया हूँ। ठीक से बच्चा, तू चाल हम आवा सा। ठीक से बाबा, जय हो बाबा लुटिया राम की जय हो। बाबा 1100। 1100 नहीं, 1760 वे और 1100 ये, सारा 2860 हो जाएगा। बाबा रुपया रुपया नहीं, आज तो माले भी जिम्मांगा। जाए तो बाबा बनाया था चेला। चल चेला। अरे रुक रुक चेला, वा पोटली तो ले लिया। बाबा उरे इस पोटली ने के ड्रेस है। अरे चेला कदे वो नशेड़ी पिछा था अड़ा बढ़ जाना और मार का दाड़ा ठेका पे पड़या पावे। ले ले तो बाबा। हाँ या जरूर ले ले, इससे का है तो रोड़ा से है। चल चेला। देखण लायक बाबा जी, यो देखण लायक बाबा जी। मते जोबन के साथ झटका सुतरी, शान चाल का लटका मते जोबन के साथ झटका सुतरी, चाल जाल का लटका। खटका लग गया दिले बेईमान का। अलग निरंजन। आओ महाराज जी आओ। आओ महाराज बैठो उरे। प्रणाम महाराज। खुश रहा बच्चा। अरे बेटा फसिया जिमा महाराज ने। जिमाऊ हूँ बाबू। लो महाराज जी जिम्मो। महाराज खीर तो स्वाद बन रही है। खैच दे चला मीटर ने। बाबा लुट्टा राम गेली रहेगा तो नो ही स्वाद लेगा। यार है और लिया ना महाराज खातर भोजन है। लो बाबा और लो।
ले बच्चा, भोजन तो स्वाद था, ले आई वो दक्षिणा और लिया। रुको महाराज, पहले फल ग्रहण करो। अरे बेटा फसिया, महाराज का तरफड़ ले आइए। ले आया बाबू। बेटा मन में लड्डू फूटा। ले बच्चा, बहुत बढ़िया सेवा करी तने, ले आई वो दक्षिणा दे दे। जा बेटे फसिया, तेरी माँ और दक्षिणा लिया। ले आऊं हूँ बाबू। बाबू रुपया किधर दिया? मेरी माँ ने पाया तो कौन नहीं। अरे तेरी माँ तो दिए थे गिन के, भीतर देख बक्साम दरे हैं। देखू हूँ। अरे बाबू को नहीं पाए। हैं? कौन पाया? आपा घरा मानस तो 3, चौथा कोई आया भी कौन नहीं। तो रुपये गए किते? और मैं कल तो दिहाड़ी का हिसाब करवा कर ले आया था, पूरे 1760 रुपये थे। तो बाबू के करा? मेरी माँ का झाड़ा ले ली। अरे झाड़ा तेरी मामा का नहीं, सारा का लिया जाओगा। जय कोई आप पे दे देगा तो ठीक है, नहीं तो फिर यो लठ बतला होगा। ठीक सा तो बाबू ले ले सबका झाड़ा। फसिया, तेरी माँ का झाड़ा ले ले। अरे भगते, उसका झाड़ा तो मैं ले लूँ के। बाबा चिंता ना करे, तन्ने भी मौका मिलेगा। अरे बेटा फसिया। हाँ बाबू। अरे कि मैं पाया के तेरी माँ का ने? ना बाबू, किम्मे को नहीं पाया। लिया तो तेरा झाड़ा और दे। अरे तेरे कने भी किम्मे को नहीं पाया। बाबू झाड़ा तो तू भी दे दे, इसमें के शर्म से कदे ठेका पे दिया आया हो। बाबू तेरे कने भी किम्मे को नहीं पाया। अरे किसे कने कि मैं पाया भी कौन नहीं, और कोई आया भी कौन नहीं। उरा आया रे बाबू। कौन है? यो बाबा लुट्टा राम और इसका चेला। सही बात कही बेटा फसिया। देख बाबा, इसमें कोई शर्म कौन नहीं। मेरा तो 1760 रुपया है, झाड़ा तो दे दे। बाबा इसमें क्या है? भगत, इसमें मेरा भगता की चढ़ाई हुई दक्षिणा है, इसने ना छेड़ा। देख बाबा, जे इसमें 1760 रुपये पाए तो मेरे हैं, जे कम ज्यादा पाए तो तेरे हैं। रे बदला गिन के भी क्यों दुखी हो बस है, काल पूरी रात ने 6 बार गिन लिया, पूरे 1760 से। तो महाराज, हमने तो तू बाबा समझ कर जिमाया था, तन्ने यहाँ के करी। बेटे फसिया, गेसड़ा ले ले और बाबा गई सा प्या दे। किसे का तो छठी का दूध याद आया करे, बाबा लुट्टा राम का अपना बकरी का बच्चा याद आवे। बाबा जी,
ईब के करा करना के है, झोली ठार भाज ले, भाग ले चला। आया के मेरा बकरी का बच्चा याद आया। रह बदला राम, तन तो डबल बदला ले लिया। मैं लूटा राम, बाबा भी तन लूट लिया। रह तेर तक कमीन तो ये बाबा भी ना हो उसका। रह तू तो कसू तक कमीन लिखड़िया। रह चला जल्दी खोल ले, मार गया मार गया।